हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग। एक बार फिर मैं एप्पल क्लासेस की तरफ से आपको आज एक नए लेसन के बारे में बताने की कोशिश करूँगा। इंग्लिश बोलते समय कुछ चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है। तो आज जिस चीज़ को मैं लेकर के आ रहा हूँ एप्पल इंग्लिश क्लासेस की तरफ से, वो है एनिमल साउंड्स, मीन्स साउंड ऑफ एनिमल्स। अलग अलग जानवरों की आवाज़ें इंग्लिश में कैसे बोली जाती हैं या इंग्लिश में कैसे किया जाता है या उसकी इंग्लिश क्या होती है, ये मैं आज आपको बताऊंगा। हम सभी हिंदी बोलते हैं और हिंदी में हर जानवरों की आवाज़ अलग होती है। जैसे कुत्ता भौंकता है, गधा रेंगता है, घोड़ा हिनहिनाता है, हाथी चिघाड़ती है, ये सब तो हिंदी नाम है। लेकिन अगर जो आपको इसी को इंग्लिश में बोलना पड़े तो आप उसको कैसे बोलेंगे? तो आपकी सहायता के लिए और इंग्लिश बोलने के लिए मैं आपको सारे जानवर और उनकी आवाज़ इंग्लिश में कैसे होती है वो मैं आपको बताऊंगा। तो आज मेरा टॉपिक है लिस्ट ऑफ एनिमल्स साउंड्स, यानी कि जो जानवर हैं उनकी आवाज़ कैसे होती है। कुछ जानवर ऐसे होते हैं कि 2 या 3 जानवर की जो आवाज़ जो इंग्लिश में होती है वो एक जैसी ही होती है, वो एक जैसा साउंड करते हैं। हिंदी में भले ही अलग हो और लैंग्वेज में कोई भी भाषा हो उसमें डिफरेंट आवाज़ हो सकती है, लेकिन इंग्लिश में क्या होता है कि कुछ जानवरों की आवाज़ एक जैसे साउंड होता है, उसको मैं आपको बताऊंगा। तो आप सीखेंगे कि इंग्लिश बोलते समय जैसे आपको बोलना है कि कुत्ता भौंक रहा है तो डॉग इज़ बार्किंग, क्योंकि आपको पता है कि कुत्ता भौंकता है और भौंकने की आवाज़ बार्क होती है। लेकिन बहुत सारे ऐसे जानवर हैं जिसकी आवाज़ आपको शायद नहीं पता होगा, और उसके लिए मैं आपको शुरू करता हूँ, बताता हूँ। तो चलिए सीखते हैं। एप्स, गोरिल्ला, चिंपैंजी। एप्स मतलब बनमानुक, गोरिल्ला आप जानते हो, चिंपैंजी, ये तीनों एक ही प्रजातियाँ होती हैं। इनकी जो आवाज़ होती है उसको बोलते हैं गिब्बर। उनकी आवाज़ को क्या बोलते हैं? गिब्बर। तो एप्स गिब्बर, गोरिल्लास गिब्बर्स एंड चिंपैंजीज गिब्बर। अब आते हैं बियर्स। बियर मतलब भालू। भालू की आवाज़ को हम बोलते हैं ग्रॉल। क्या बोलते हैं? ग्रॉल। यानी बियर जो होता है या भालू जो होता है वो ग्रॉल करता है। अब आ गया कॉब्स, यानी बछड़े। गाय के बच्चों को बछड़ा बोलते हैं। कॉब्स मैंने लिखा मतलब बछड़े। जिराफ्स, गोट्स यानी बकरियां, लैम मतलब भेड़े, और शिप्स मतलब भेड़, और लैम। ये जो बछड़े, जिराफ, बकरी, लैम्ब और शीप, इनकी एक ही आवाज़ होती है, उसको बोलते हैं ब्लीट। ये ब्लीट करते हैं। इन चारों पांचों की आवाज़ जो होती है उसको बोलते हैं ब्लीट। इसी प्रकार कैमल, ऊंट, हॉग। हॉग भी एक वैरायटी होती है सुअर का, जिसको हम वैसे तो जानते हैं पिग जानते हैं, हॉग भी जानते हैं। एक और इंग्लिश होती है बोर। तो पिग, हॉग, बोर, ये तीनों सुअर की प्रजातियां होती हैं। और कैमल यानी ऊंट और सुअर, जो इनकी आवाज़ निकलती है उसको बोलते हैं ग्रंट। ये ग्रंट करते हैं। कैट, बिल्ली की आवाज़ जो होती है उसको बोलते हैं म्यू। बिल्ली की आवाज़ को हम म्यू बोलते हैं उसकी आवाज़ से, क्योंकि हिंदी में भी हम वो कुछ ऐसी ही आवाज़ निकालती है, इसलिए इंग्लिश में बिल्ली की आवाज़ को हम म्यू बोलते हैं। काउज, काउ मतलब गाय, आप जानते हैं। गाय जो होता है मूँ करती है या लो करती है। गाय की आवाज़ को हम मूँ कहते हैं या लो बोलते हैं। हिरन की आवाज़, हिरन जो है जो आवाज़ करता है, या हिरन की आवाज़ को हम बेल, हिरन की आवाज़ को हम बेल करते हैं इंग्लिश में। डॉग का हम जानते हैं भौंकता है, उसकी आवाज़ को हम बार्क बोलते हैं। डंकी, डंकी मीन्स गधा, एक दूसरी इंग्लिश होती है एस। डंकी, एस। मूल या म्यूल बोलते हैं खच्चर। पोनी यानी खच्चर, यानी डंकी, म्यूल, पोनी, ये सब की एक ही आवाज़ होती है, ये ब्रे करते हैं। जो गधे होते हैं और रेंगते हैं, और रेंगने की इंग्लिश होती है ब्रे। अब आ गया एलिफेंट, हाथी।
हाथी की आवाज़ को हम जिसको चिघाड़ना बोलते हैं हिंदी में, लेकिन इंग्लिश में इसकी आवाज़ ट्रम्पेट होती है। ये ट्रम्पेट करता है। हाथी क्या करते हैं? ट्रम्पेट करते हैं। फॉक्स, फॉक्स मतलब लोमड़ी, लोमड़ी की आवाज़ को एल्प, YELP, एल्प हम बोलते हैं। हॉर्स यानी घोड़ा हिनहिनाता है, हिंदी में हम हिनहिनाना बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में ये ने करता है, NEIGH, ने करता है। हाइना वो स्क्रीम करता है। जैकाल सियार, उल्फ मतलब भेड़िया। जैकाल और उल्फ यानी सियार और भेड़िए की आवाज़ जो होती है उसको बोलते हैं हाउल। उसको क्या बोलते हैं? हाउल, HOWL, वो हाउल करते हैं। लॉयन और टाइगर, ये तो आप जानते हैं, ये दहाड़ते हैं, इसकी आवाज़ होता है रोर, ये रोर करते हैं, ROAR। कंगारू की आवाज़ को हम कहते हैं चॉटेल, चॉटेल, इसकी आवाज़ को हम बोलते हैं चॉटेल, ये चॉटेल करते हैं। माइस, माउस का प्लूरल माइस होता है, यानी चूहे। रैबिट, रैबिट आप जानते हैं खरगोश, और वो चूहे, देखिए चूहे दो प्रकार, एक होता है माउस, दूसरा होता है रैट। जो घरों में रहते हैं उनको हम बोलते हैं माउस, और जो बाहर खेतों में बड़े पाए जाते हैं उनको बोलते हैं रैट। तो माइस, रैबिट्स और रैट्स ये स्क्वीक करते हैं, SQUEAK, इनकी आवाज़ को हम बोलते हैं स्क्वीक, ये स्क्वीक करते हैं। मंकी, बंदर, बंदर की आवाज़ को हम बोलते हैं चैटर, इनकी आवाज़ को क्या बोलते हैं? चैटर, ये चैटर करते हैं इंग्लिश में। ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच की आवाज़, ऑस्ट्रिच जो है वो चर्प करते हैं, ऑस्ट्रिच जो है वो चर्प करते हैं। ऑस्ट्रिच की हिंदी होती है शुतुरमुर्ग, तो शुतुरमुर्ग जो क्या करते हैं? चर्प करते हैं। ऑक्सिन, जो बैल होते हैं, और रिनोसेरस जो गेंडे होते हैं, ये दोनों की आवाज़ एक होती है बेल्लो, ये क्या करते हैं? ये बेल्लो करते हैं, यानी बैल और गेंडे ये बेल्लो करते हैं। अब आ गया जेब्रा, जेब्रा आप जानते हैं, जेब्रा की आवाज़ को हम विनी करते हैं, ये विनी करते हैं, क्या करते हैं? विनी करते हैं। जो चिकन होते हैं वो क्लक करते हैं, चिकन, चिकन की आवाज़ को क्या बोलते हैं? क्लक। जो कौवे होते हैं वो काव करते हैं, जो क्रोज, जितने कौवे, कौवों की आवाज़ को हम क्या बोलते हैं? कौवे की आवाज़ को क्या बोलते हैं? काव, ये काव करते हैं। डॉल्फिन, डॉल्फिन ये क्लिक करती है, इसकी आवाज़ को क्या बोलते हैं? क्लिक। और डोप्स एक प्रकार की पक्षी होती है, फाख्ता जिसको हम बोलते हैं, इनकी आवाज़ को हम कू करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ जानवरों की आवाज़ें आपको मैं बता रहा हूँ, एक बार फिर से बताता हूँ, स्पेलिंग देखिएगा। एप्स गोरिल्ला और चिंपैंजी गिब्बर, GIBBER। भालू ये ग्रॉल करते हैं, GRAWL। कॉब्स बछड़े, जिराफ, गाय, गोट्स बकरी, लैम्स और शीप्स ये ब्लीड करते हैं, BLEAT। कैमल ऊँट, हॉग एंड पिग, जैसे मैंने बताया सुअर का एक प्रजाति है, ये ग्रंट करते हैं, GRUNT। कैट्स म्यू करते हैं। कॉउस मुँह या लो करते हैं। डियर हिरन ए बेल करते हैं, BELL। डॉग्स बार्क करते हैं। डंकीज ये BRAY ब्रे करते हैं। एलिफेंट्स ट्रम्पेट करते हैं। फॉक्सेस लोमड़ियाँ यल्प करते हैं। हॉर्सेस जो घोड़े होते हैं हिनहिनाते हैं, उनकी आवाज़ को NEIGH बोलते हैं। हाइनास एंड जैक, हाइनास की आवाज़ स्क्रीम, ये स्क्रीम करते हैं। जैकाल मतलब सियार, उल्फ मतलब भेड़िए, ये हाउल करते हैं, HOWL। लॉयंस एंड टाइगर रोर करते हैं, ROAR, जिसको दहाड़ना बोलते हैं। कंगारू ये चॉटल करते हैं। माइस यानी चूहे, रैबिट और चूहे, इनकी आवाज़ को हम स्क्वीक, SQUEAK। मंकीज जो होते हैं वो चैटर करते हैं, CHATTER। ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग ये चर्प करते हैं, CHIRP। ऑक्सेन बैल और रिनोसेरस यानी गेंडा, इनकी आवाज़ को बेल्लो, BELLOW। जेब्रा ये विनी करते हैं, WHINNY, ये विनी करते हैं।
चिकन ये क्लक करते हैं, CLUCK। क्रो जो कौवे होते हैं काव करते हैं, CAW। डॉल्फिन्स एक मछली होती है, उसकी आवाज़ को हम क्लिक बोलते हैं, CLICK। एंड डॉग्स जो फंकते हैं वो कू करते हैं। हाँ, इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए कुछ और एनिमल्स यानी जानवरों की आवाज़ों के बारे में आपको बता दूं। क्रिकेट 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 मतलब होता है झिंगूर। झिंगूर की आवाज़ आपने सुना होगा। इसकी आवाज़ को हम क्रीक बोलते हैं, CREAK। एक क्रीक करता है। झिंगूर क्या करता है? क्रीक करता है इंग्लिश में। डक डक मतलब बतख। बतख की आवाज़ को हम क्वैक, QUACK, क्वैक। डक बतख क्या करता है? क्वैक करता है। ईगल ईगल मतलब होता है बाज। ईगल जो है स्क्रीम करता है। इसकी आवाज़ को हम बोलते हैं स्क्रीम, SCREAM। ये स्क्रीम करता है। फ्लाइज जो मक्खियाँ होती हैं, जो हाउस फ्लाइज होती हैं, ये बज़ करती हैं, BUZZ। मक्खियों की आवाज़ को हम बज़ कहते हैं। हेंस जो मुर्गे मुर्गियाँ होती हैं, इनकी आवाज़ को हम बोलते हैं क्रैकल, क्रैकल, CRACKLE, क्रैकल। लार्क एक पक्षी होती है, वो गाना गाती है, इसलिए उसकी आवाज़ को हम बोलते हैं सिंग। इसी तरह कुक्कू, आपने सुना होगा, कुक्कू भी एक पक्षी होती है, उसकी आवाज़ को भी हम बोलते हैं सिंग। आउल उल्लू उल्लू जो हूट करता है, HOOT, इसकी आवाज़ को बोलते हैं हूट। पैरट तोता की आवाज़, तोता बोलता है, वो बात करता है। आपने सुना होगा कि वो अपनी आवाज़ निकालता है, जैसा आप बोलेंगे वैसे ही नकल करता है, इसलिए तोते की आवाज़ को हम टॉक या स्पीक बोलते हैं। तोता जो है स्पीक, उसकी आवाज़ को पैरट इज स्पीकिंग। तोता बोल रहा है तो क्या बोलेंगे? पैरट इज स्पीकिंग। पिकॉक मोर की आवाज़ को हम बोलते हैं स्क्रीम। ये भी स्क्रीम करते हैं। मोर जो है, उनकी आवाज़ जो भी निकलती हो उसको इंग्लिश में हम स्क्रीम, पिकॉक इज स्क्रीमिंग। पिजन कबूतर की आवाज़ को हम कू करते हैं, ये कू करता है, COO, कू। सील और वॉलरस आपने सुना होगा, ये समुद्र में पाई जाती हैं मछलियां हैं। सील और वॉलरस ये बार्क करते हैं, भौंकते हैं। इनकी आवाज़ भौंकने जैसी होती है, इसलिए इनकी आवाज़ को हम बोलते हैं BARK, बार्क। स्नेक सांप जो है फुफकारता है, इसलिए उसकी आवाज़ को इंग्लिश में हिस, HISS। सांप फुफकार रहा है, स्नेक इज हिसिंग, स्नेक हिसेस। वल्चर गिद्ध और काइट चील, ये भी स्क्रीम करते हैं। जैसे आपको मैंने बताया कि ईगल ये भी स्क्रीम करता है, पिकॉक इनकी आवाज़ को भी स्क्रीम बोलते हैं। इसी प्रकार वल्चर यानी गिद्ध और काइट मतलब चील, ये भी स्क्रीम करते हैं, SCREAM। वेल मछली होती है, ये उसकी आवाज़ बहुत पतली होती है, आपने शायद सुना नहीं होगा। अब ध्यान से कभी सुनिएगा यूट्यूब पर। वेल की आवाज़, वेल दो आवाज़ में, ये सिंग यानी इनकी आवाज़ गाने से निकलती है, वैसे विशिल, ये विशिल बजाते हैं, सीटी जैसी इसकी आवाज़ निकलती है। तो वेल क्या करते हैं? ये सिंग करते हैं या विशिल। मस्किटोज़ जो मच्छर होते हैं, मस्किटोज़ हम करते हैं, हमिंग। मस्किटोज़ आर हमिंग, इनकी आवाज़ को हम या वेन करते हैं, ये विनिंग करते हैं। तो मस्किटोज़ की दो आवाज़, या आप हम लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, या विन कर सकते हैं। जो चिड़ियाएँ होती हैं, ये चर्प करती हैं, चहचहाती हैं, चर्प होता है, या ट्विटर, इनकी आवाज़ को हम ट्विटर भी कहते हैं और चर्प। बर्ड्स आर चर्पिंग, birds are chirping. So guys, this was all the list of animal sounds. I have given all the sounds of maximum animals. So जब भी, whenever you want to speak in English, their sound differs from Hindi and other languages. So you have to speak these words in English that I have given. मैंने आपको दे दिया है. Hope you will by heart it, you will mug it up, and you will speak the same.
तो आज मैंने आपको ये बताया, अगले एपिसोड में हम कुछ और बताएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। इसको याद कीजिए, बोलिए और आगे भी सुनते रहिए। साथ में सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच।